वाली वीडियो के अंदर आज मैं खेलूंगा जहाज वाली वीडियो। इसके एपिसोड तो नहीं हो गए, बस ये देखें मैं कौन सा प्ले लेता हूँ। मैं सोच रहा हूँ मैं ये लूँ, ये ले। मैं दूर जाऊंगा ना, ये वाला ही है। कल क्या परसों आपने 10 लाइक्स और सब्सक्राइब 10 कर दिए तो मैं कल पबजी की वीडियो चलाऊंगा और व्यूज भी 10 होने चाहिए। मतलब मैं जहाज या के देख रहा ना, मैं दुआ कर दूंगा, दुआ सीरीज करूंगा। आज मैं लाइक आज मैं लैंड करूंगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना और व्यूज भी देने सारे। आपको आज मैं वो सामने एयरपोर्ट है तो वहाँ पे जहाँ पे वो ये देखें, ये देखें, ये देखें कितना मजा आ रहा, कितना मजा आ रहा। देखिए कितना मजा आ रहा, कितना मजा आ रहा। ये वे करेंगे गलती से दोस्तों जहाज फट जाता है। हाँ फट जाता बस। चलो यार कोई और वीडियो बनाते हैं। तो चलो आइलैंड वाले, चलो निकालो जहाज। और चांदा बैग, चांदा जहाज ही एयरपोर्ट के अंदर ही जाके क्रैश। चांदा जहाज चांदे पे ये ऐसे किया वो फट गया जहाज। ये देखो ऐसे हैं। मैंने मैं भी आइलैंड खेलता था। तो मुझे आइलैंड में करना तो नहीं आता, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आपको हमारी सबसे अच्छी वीडियो कौन सी लगती है, उसको सब्सक्राइब कर देना। जी चलाऊंगा फिर सब्सक्राइब भी करना और लाइक भी करना जल्दी से। वो जो घंटी होती है ना उसको तो पंच मारना जोर से, और जो सब्सक्राइब होगा ना उसको ना ये अपनी जो थाम है ना उसको जोर से दबाना। करो आराम से दबाना दोस्तों। ये वाला ऑप्शन आया तो उसको यस दबा देना। फ्री के पैसे मिले 400,000 हो गए दोस्तों। 1 मिनट रुकिए, 1 मिनट रुकिए, ठहर जाओ। अभी जहाज की जो लैंडिंग देखो वो करता हूँ। इसके ऊपर क्या करता हूँ, इधर आइए। जो जहाज के आदमी हैं, बहनों और भाइया हैं, अन्नी जहाज के सील पर बांध दो वरना इंतकाल भी हो सकता है दिल्ली से। ये जहाज उड़ने लगा है, जहाज उड़ने लगा। जल्दी जल्दी यहीं पे बैठिए जहाज के भाई और बहनों। ये माउंट चिली एड के ऊपर हम जी माउंट चिली एड से गुजर रहे हैं। हाँ जी माउंट चिली एड से गुजर रहे हैं। ये देखिए आगे आइलैंड दिख रहा है ना, वहीं पे हम। 1 मिनट तो वीडियो नहीं बना रहा क्या भाई।